क्या नाम है भाई साहब आपका? मोबिन और आपका गांव कौन सा है? लोअरा हाईवे पे भरूच। ठीक है। तो आपने ये इंडोसिवा के प्रोडक्ट लिए और आपकी मम्मी ने इनको यूज करा, हाँ। उनको क्या प्रॉब्लम थी, कैसा कैसा इन प्रोडक्ट से क्या रिजल्ट मिला? आज आपने और ऑर्डर करा, दोबारा और लिए हैं, और अभी आप इसमें बिजनेस के बारे में पूछ रहे हो, तो आपको पहले प्रोडक्टों से रिजल्ट कैसा मिला? रिजल्ट बहुत अच्छा मिला। मेरी मम्मी को खांसी की बीमारी थी और टीबी का प्रॉब्लम था, तो खांसी तो 3 ही दिन में गायब हो गई। और रिजल्ट इतना अच्छा है, एक बॉटल ख़त्म किया है और फिर ये 3 बॉटल मैंने ऑर्डर किया है और मेरी मम्मी को बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। उनको और भी कोई प्रॉब्लम थी हेल्थ में, जैसे कोई दुखावा या कोई और हाँ, कुछ? वो उनका खुराक बहुत कम हो गया था ओके। और उनको खांसी बहुत हो रही थी और छाती में दर्द भी था। हमने बहुत दवा भी कराई, सीटी स्कैन और वो सब किया और बहुत खर्चा भी हो गया, लेकिन ये 2 बॉटल से बहुत अच्छा फ़र्क हुआ है। तो अभी आप इसका बिजनेस समझ रहे हो, मेरे से पूछ रहे हो, तो अभी आपको आपका मन कर रहा है कि इसमें आप बिजनेस करो? हाँ, मेरा मन कर रहा है कि मैं इस बिज़नेस में आऊँ। ओके। हाँ, तो अभी आप क्या काम करते हो? अभी खेती करता हूँ और ओके, हाँ, ठीक है, थैंक यू इंडोसिवा। ओके।